स्पॉन्सर्ड बाय मामा ब्रिक्स। हाय फ्रेंड, आप सबको स्वागत करता हूं ट्रैक्टर जोन के एक धमाकेदार वीडियो में, जहां हम एक ही कंपनी का दो ट्रैक्टर का कंपैरिजन करेंगे स्पीड के मामले में। वो दो ट्रैक्टर सोनालिका कंपनी से है, जो कि एक है हमारा पुराना मॉडल 740 3i और एक है न्यू मॉडल जो कि वोल्ट्रैक से है, सोनालिका वोल्ट्रैक 60। वीडियो को एंड तक देखना। अच्छा लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बगल वाले बेल आइकन को दबा देना। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, क्योंकि चैनल न्यू है और आप सबका सपोर्ट चाहिए। डायरेक्ट रेस स्टार्ट करते हैं और ट्रैक्टर ड्राइवर जाके ट्रैक्टर में बैठो ना। हाँ, स्टार्ट हो गया। अभी दोनों ड्राइवर अपने अपने ट्रैक्टर में बैठ गए हैं। नहीं, एक नहीं गया है। हाँ, अब बैठ गए हैं। अब चलते हैं उसके अंदर, देखते हैं। ये है वोल्ट्रैक 60 मॉडल, जो कि बहुत अच्छा है। ये है पुराना ओल्ड मॉडल 740 का 3i का मॉडल है। और दोनों ट्रैक्टर में वो बहुत पुराना और ये न्यू ट्रैक्टर है। देखते हैं किस में ज़्यादा ताकत है, कौन आगे रेस जीतता है। वो तो वीडियो के अंदर स्टार्ट करने से पहले फिर एक बार कहता हूँ, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जैसे कि आप देख रहे हो, लो एक नंबर यहाँ डाला गया और वहाँ भी दूसरा ड्राइवर भी वही लो एक नंबर डाला है। और देखने वाला है कौन ज़्यादा ताकतवर तो नहीं है, कौन आगे पहुँचता है कौन पीछे, क्योंकि दोनों ये बहुत पुराना है, वो न्यू है। न्यू और पुराने में बहुत अंतर होता है। अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। 5 4 3 2 1 0 स्टार्ट। अब रेस स्टार्ट। जैसे कि आप देख रहे हो कि दोनों ट्रैक्टर अब रेस में लगे हैं, दोनों ही सेम चल रहे हैं। सोनालिका वोल्ट्रैक 60 जो कि न्यू मॉडल है, वो थोड़ा पीछे पड़ा है। और वो सोनालिका का पुराना 740 3i जो है वो बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। आप जैसे कि देख रहे हो, वो बहुत आगे निकल गया और सोनालिका धीरे धीरे पीछे जा रहा है। वोल्ट्रैक 60 बहुत पीछे और सोनालिका 740 3i वो बहुत आगे। पुराना बहुत आगे जा रहा है और न्यू है जो पीछे चल रहे हैं। भाई, मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा है कि पुराना इतना तेज़ी से आगे जा रहा है। वो देखो, वोल्ट्रैक 60 जो न्यू मॉडल है, उसका गियर सिस्टम है मीडियम लो हाई। वो लो में, इसलिए उसका रेस थोड़ा कम होगा। मीडियम है, हाई है, इसीलिए उसका लो थोड़ा स्लो है। सोनालिका 740 जो 3i का है पुराना मॉडल, वो बहुत तेज़ी से आगे जा रहा है। मुझे तो आंखों में विश्वास नहीं आ रहा है, ये इतनी तेज़ी से आगे जा रहा है। लगता है ये तो रेस जीत के ही रहेगा। ये तो सही है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि ये पुराना ट्रैक्टर 14 साल का है, वो जो न्यू है वो 2 साल का। सिर्फ 2 साल का ट्रैक्टर, ये 14 साल का ट्रैक्टर। अंतर देखो, 14 साल का उसका ताकत बहुत है। वो ओ भाई, वो तो ड्राइवर दोनों उतर गए हैं और बिना ड्राइवर के अब ट्रैक्टर चल रहे हैं। देख रहे हो कितना मज़ा आ रहा है। ये दूसरी साइड से देखो, ड्राइवर उतर गए, वो दूसरा ड्राइवर भी उतर गए। कितने आसानी से ट्रैक्टर लो है ना, ट्रैक्टर लो में जो भी स्पीड रखेगा वही स्पीड में वो जाएगा। वो नॉर्मल स्पीड में है। देख रहे हो कैसे दोनों ट्रैक्टर आपस में जा रहे हैं। और वो जो वोल्ट्रैक 60 है, उसने मीडियम किया है, मीडियम के रेस थोड़ा कम किया है। लेकिन देख सकते हो आप, ट्रैक्टर दोनों के ड्राइवर उतर गए हैं, बिना ड्राइवर के ट्रैक्टर चल रहे हैं। ये बहुत मज़ेदार लग रहा है। अब सब देखने वाली बात ये है कि जीतता कौन है, कौन जीतता है, क्योंकि पता चल गया है कि पुराना तो जीतेगा। लेकिन यहाँ पर मीडियम लगा के जो ट्रैक्टर है वो भी थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ रहा है। लेकिन हमारा जो पुराना ट्रैक्टर है वो बहुत आगे गए, वो ड्राइवर उसका भी ऊपर चढ़ा है। वो वोल्ट्रैक 60 का भी ड्राइवर ऊपर चढ़ा है। अब देखते हैं कौन आगे पहुँचता है। ये देख सकते हो, ड्राइवर ने यहाँ से बैठा, वहाँ भी ड्राइवर उठ कर ऊपर बैठ गया है। और अब कुछ ही दूरी में एक लाइन बनाया गया है, जहाँ पे एंड लाइन है, वहीं से जो पहले टच करेगा वो जीत जाएगा। लो में 2 ट्रैक्टर है, 2 ट्रैक्टर में रेस लगा है। एक है सोनालिका वोल्ट्रैक 60 का और दूसरा है सोनालिका 740 3i का। वो पुराना मॉडल है, बहुत अच्छा है। लेकिन उससे ज़्यादा ये बहुत एडवांस टेक्निक से बना है वोल्ट्रैक 60। लेकिन यहाँ आसानी से सोनालिका 740 3i वो जीत जाएगा। देख सकते हो अपने लाइन के पास वो पहुँच गया है, वो लाइन भी क्रॉस कर गया। इसी के साथ सोनालिका 740 का पुराना मॉडल वो जीत गया है। देख सकते हो लाइन आसानी से क्रॉस किया है। वो वोल्ट्रैक 60 बहुत पीछे रह गया है। और इसी के साथ ओल्ड इज गोल्ड जो बोलते हैं वो सही है, ओल्ड इज गोल्ड। और यहाँ दोनों ड्राइवर को देख सकते हो आप। पहला ड्राइवर जो है वो जीत गया है, तो वो तो ऊपर कर रहा है, वो दूसरा वाला चितपटा
क्या मत गया, काम से गया। इसी के साथ और एक रेस शुरू होगा जो कि है रिवर्स में, और दोनों ट्रैक्टर को सेम में लाने के लिए बोलता हूँ। दोनों ट्रैक्टर सेम में आ जाओ। यहाँ दोनों ट्रैक्टर सेम में आ गए हैं। अब देखते हैं कौन पहले पीछे लाइन में आगे पहुँचता है, वो रिवर्स में। रिवर्स जो होता है पीछे तरफ से जाना पड़ता है। रिवर्स में बहुत मज़ा आएगा क्योंकि रिवर्स में किसी का भी पल्ला भारी पड़ सकता है। यहाँ पे वाल्ट्रैक 60 जो है वो मुझे लगता है वो पहले पहुंच जाएगा, क्योंकि उसका सिस्टम जो हो आगे जितनी स्पीड में जा सकता है पीछे उतनी ही स्पीड में आ सकता है। वो चाहे 1 नंबर हो, 2 नंबर, 4 नंबर, हाई 4 नंबर में वो पीछे आ सकता है। यहाँ जैसे कि स्टार्ट हो गया है रेस में दोनों सेम चल रहे हैं। वाल्ट्रैक 60 थोड़ा सा आगे निकल गया, ये देखो बहुत आगे निकल गया। यहाँ पे जो 740 का 3i जो मॉडल है वो बहुत पीछे है, और सोनालिका यहाँ से देख सकते हो बहुत तेज़ी से पीछे है। ये मीडियम है, ये मीडियम है, ये लो है, लो के ऊपर मीडियम है। मीडियम में वो चल रहा है। मीडियम के बाद हाई अगर डालेंगे तो उससे उसके पास भी नहीं पहुंच पाएगा वो सोनालिका 3i। वो देख सकते हो पीछे से कितने तेज़ी से आगे जा रहा है। पीछे लाइन है, उसी लाइन को टच करने से रेस ख़त्म होगा। वो देख सकते हो यहीं से सोनालिका का जो वाल्ट्रैक 60 वो स्पीड पकड़ लिया। वो देखते हो कितनी तेज़ी से चला गया है। यहाँ पर जो सोनालिका का पुराना मॉडल है वो तो कैम में तो गया काम से, और सोनालिका का जो नया मॉडल है वाल्ट्रैक 60 वो देख सकते हो कितनी तेज़ी से गया। और इसी के साथ ये रेस सोनालिका वाल्ट्रैक 60 ने जीता है। और रेस का बात करें तो बराबरी में रहा। एक सोनालिका 740 का 3i जो है आगे, वो सामने वाले से लो 1 नंबर से जीत गया, और रिवर्स में वाल्ट्रैक 60 ने जीता। देख सकते हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना।